हेलो दोस्तों, आपका हाँ हिंदी के एक और नई वीडियो में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊं कि मैं कैसे अपने एंड्रॉयड फ़ोन में से ही अपने जो लोअर थर्ड होते हैं उसमें कैसे साउंड इफेक्ट डालता हूं। चलिए देखते हैं साउंड इफेक्ट किस तरह का होता है। तो मुझे येलो वाला ग्रेडिएंट अच्छा लगा, तो अब देखिए कि अब यहाँ पर जब मैं लोअर थर्ड यहाँ से आया तब एक साउंड इफेक्ट आया, तो वो साउंड इफेक्ट मैं कैसे डालता हूँ तो मैं आपको उसके बारे में बताऊँगा। तो चलिए एक बार मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ साउंड इफेक्ट को। तो मुझे येलो वाला ग्रेडिएंट, तो आपने देखा कि एक बार साउंड इफेक्ट फिर से आया। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा हाउ हिंदी चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी जाके डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको एक रेड सब्सक्राइब बटन मिलेगा, उस पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हम ऐसे ही वीडियो डालते रहें और आपकी इस वीडियो को नोटिफिकेशन आपको आपके एंड्रॉयड फ़ोन में मिलेगा, फिर आप हमारी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले चलिए मैं कहीं यहाँ पर एक लोअर थर्ड ऐड करूँगा, तो उसके लिए यहाँ पर लेयर पे आऊँगा, फिर से एक इमेज पे, फिर यहाँ से मैं एडोब फोटोशॉप टच में आके यहाँ से अपना एक लोअर थर्ड ऐड कर दूँगा। तो चलिए मैं यहाँ से एक लोअर थर्ड ऐड कर देता हूँ। तो चलिए ये वाला यूट्यूब का लोअर थर्ड मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये लोअर थर्ड यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो मैं इस तरह बड़ा कर देता हूँ। तो अभी लोअर थर्ड यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो चलिए हम इसे पहले इन एनिमेशन देते हैं। तो स्लाइड राइट का इन एनिमेशन देंगे हम इसे, तो ये अच्छा लग रहा है। अभी हम इसे आउट एनिमेशन भी देंगे, जो कि होगा स्लाइड लेफ्ट। तो अभी अच्छा लग रहा है। चलिए एक बार दिखा देता हूँ आपको अच्छा वाला। तो चलिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये लोअर थर्ड स्लाइड होते हुआ है, लेकिन कोई साउंड इफेक्ट नहीं आया। तो चलिए हम इसमें अभी एक साउंड इफेक्ट डालते हैं। तो सबसे पहले आप इस लेयर पे क्लिक कर दीजिए, फिर आपको एकदम शुरुआत में आना है इस लेयर के, फिर आपको यहाँ पर आपको ऑडियो का ऑप्शन किया, उस पर ऑडियो पे क्लिक कीजिए, फिर आपको अपने फोल्डर में आना है, फिर आपको एक डाउनलोड पे आना है। तो अब आपको यहाँ पर से इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उसमें से आप जाके 2 साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका नाम है किल दैट बैड गाइस और दूसरा वाला है उस साउंड इफेक्ट। तो आपको ये 2 इफेक्ट मिलेंगे साउंड के, जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो के लिए मैं किल दैट बैड गाइस को यूज़ करने वाला हूँ। तो चलिए मैं ऐड पे क्लिक कर देता हूँ, ये ऐड हो चुका है। तो अब चलिए इस ऑडियो वाले लेयर पे क्लिक कीजिए। आपको यहाँ पर बैकग्राउंड पे क्लिक करना है, फिर आपको इस वॉल्यूम वाले बटन पे क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पर वॉल्यूम फुल कर देना है। तो अब राइट पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर हमारा ऑडियो ऐड हो चुका है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ प्ले करके एक बार। तो आपने देखा कि यहाँ पर एक इफेक्ट अब आ चुका है। तो चलिए फिर एक बार मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। तो आपने देखा कि यहाँ पर वो इफेक्ट ऐड हो चुका है हमारे लोअर थर्ड में। तो मैं भी इसी तरह से अपने लोअर थर्ड में इफेक्ट यूज़ करता हूँ, जो कि बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लगता है और बहुत लोगों को ये बहुत यूज़फुल भी होगा अगर वो अपने वीडियोस में लोअर थर्ड को ऐड करना चाहते हैं। तो चलिए अब आपको भी मालूम पड़ गया कि मैं अपने लोअर थर्ड में इफेक्ट कैसे यूज़ करता हूँ, साउंड इफेक्ट। तो अब मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और हम